सुरक्षा के आईडी नीचे दृष्टिकोण करो। से ये उपाय किया जा रहा है, जिसमें आज रात्रि 9 से 10 बजे के बीच में मॉक ड्रिल किया जाएगा। उसमें कंप्लीट ब्लैकआउट किया जाना है। जो बिजली है उसको बंद कर दिया जाएगा। इसके साथ ही जो लोगों के पास निजी उपकरण है बिजली के, आह्वान किया गया है कि उनको भी बंद रखें। ये आपातकाल की स्थिति से निपटने के लिए एक मॉक ड्रिल है, इसमें कोई पैनिक होने की आवश्यकता नहीं है, बट ये ज़रूर है कि इसको गंभीरता से लें। इसके साथ ही आपातकाल स्थिति में क्या करना है, डूज एंड डोंट्स और क्या दिशा निर्देश हैं, वो भी हम जारी कर रहे हैं, सर्कुलेट कर रहे हैं और ये प्रयास कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा जनता